आप सबको मेरी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर। अल्लाह ताला ये साल सबके लिए बड़ा अच्छा लेके आए और ढेर सारी खुशियाँ लेके आए और अच्छी अच्छी चीज़ें इस साल में देखने को मिले। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, ये सिर्फ और सिर्फ वीडियो आपके लिए बनाई गई है, स्पेशल वीडियो बनाई गई है ताकि आप पूरे फायर वर्क्स को एंजॉय कर सकें। अपना ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आपका होस्ट एहसन मलिक, बैरिया टाउन लाहौर, आपके लिए हमेशा डिफरेंट कारों की वीडियो लेके आए। तो आज बैरिया टाउन में फायर वर्क्स हो रहे हैं तो हमने आपको पूरे फायर वर्क्स की वीडियो बना के दिखाई है। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज, टेक केयर।